ओह वाह! ट्रक में तो कितनी बड़ी मछली है। और ये क्या, एक ऊपर डॉग भी बैठा है। ये कहाँ जा रहा है? ये लगता है मार्केट जा रहा है। मछली कहाँ जा रही है? अरे ट्रक तो चल रहा है। ये देखो ट्रक जा रहा है। पर ये क्या, ये तो सामने से एक लड़की आ रही है। ओह नो, लड़की हट नहीं रही है। ओह नो, ओह नो, ओह नो, ये लड़की हट नहीं रही। ओह नो, एक्सीडेंट हो गया। ओह नो, एक्सीडेंट हो गया और लड़की सामने से चली गई। ओह नो, ओह नो। पर ये क्या, ये तो बहुत सुंदर सी लड़की है। ये कहाँ जा रही है? ये ट्रक के पास जा रही है। अभी क्या करेगी ये लड़की? कहाँ जा रही है? ये क्या करेगी? ये लड़की क्या करेगी? ये लड़की तो ट्रक के पास जा रही है। ये कुछ ना कुछ करने वाली है। ओह नो, ये लड़की क्या करेगी? ओह, ये लड़की मछली चुरा के भाग जाएगी। ओह, ये मछली ले जाएगी लड़की। ओह नो, लड़की गिर पड़ी। लड़की उठ जाओ, उठ जाओ, उठ जाओ। लड़की गिर पड़ी। अरे फिर से लड़की गिर गई। ओह, ये मछली क्या करेगी? ओह, लड़की गिर गई। ओह, लड़की क्या खड़ी हुई? ओह नो, लड़की क्या देख रही? ये तो किसी बगीचे पे आ गई। ओह, लड़की ने मछली छोड़ दी क्या? ओह, यहाँ पर क्या है? अरे बाप रे, यहाँ पे तो कोई बगीचा है। ओह, ये कहाँ गई? ये कहाँ? अब कौन आ गया? अब अरे, ये ढोलक कहाँ से आ गया? ये ढोलक राम कहाँ जा रहा? ओह, ढोलक भी बगीचे में जा रहा है। यानी इस बगीचे से आज सारी चीजें गायब होने वाली हैं। ये बगीचा किस चीज का है? ओह, ये सब्जी का बगीचा। ओह, ढोलक गिर गया। ओह, ढोलक गिर गया। फिर से ट्रक वापस आ गया। फिर से ट्रक वापस आ गया और ट्रक ने मछली को लोड कर दी। मछली को लोड कर दी, पर ट्रक फिर गिर गया। फिर ट्रक कहाँ जा रहा है? ट्रक से मछली गिर गई और एक्सीडेंट हो गया। अब ट्रक खड़ा है। अब ट्रक करेगा बैग। ट्रक करेगा। ओह, ये ट्रक सब्जी तोड़ेगा। ट्रक ने मछली छोड़ के लड़की लाद ली। अभी कहाँ ले जा रहा है लड़की को? ओ ओ, ये कहाँ जा रहा है? तब से ही पांडा आ गया। पांडा कह रहा है मुझे भी ले चलो। पांडा कह रहा है मैं नहीं जाने दूंगा, और पांडे को गिरा दिया। फिर से एक्सीडेंट हो गया और लड़की जा रही है। तब तक सामने से ये क्या, ये तो रास्ता रोक रहा है। ये क्या, ये रास्ता रोक रहा है। ट्रक फिर से गिर गया और लड़की गिर गई।